कौन बनेगा करोड़पति का आखिरी सवाल जो कि आपको दिला सकता है पूरे 7 करोड़ रुपए। ऐसा ही में जी। अभी आपको एक ऑडियो क्लिप सुनाई जाएगी और आपको बताना है ये ऑडियो क्लिप किसकी है। ठीक है, कंप्यूटर वहां से ऑडियो क्लिप सुनाई जाए। सर मियां खलीफा को लॉक किया जाए। अरे बच्चे ऑप्शन ऑप्शन तो सुन लो। सर जी ऑप्शन की कोई जरूरत ना, या मैडम की तो हमने बहुत सारी फिल्म देख रखी है।